ਕੈਨੇਡਾ ਜੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਕਦੇ ਹਾਡੀ ਵੀ ਗੁੱਡ ਮਾਰਨਿੰਗ ਲੈ ਲਓ ਹਾਂਜੀ ਬਣੀ ਨਾ ਢੀਟ ਮਿੱਟੀ ਦੀ ਬਣੀ ਆ ਜਦੋਂ ਵੇਖੋ ਕਿਰਲੀਆ ਵਾਂਗ ਨਾ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹਟ ਪਛਾ ਮੈਨੂੰ ਜੌਗਿੰਗ ਕਰਨੀ ਆ ਕੀ ਆ ਯਾਰ ਸਲੇਟਿਆ ਹੈ ਤੂੰ ਹੀ ਵੀ ਨਾ ਅੱਛਾ ਚਲ ਠੀਕ ਇੱਕ ਵਾਰ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਬੁੱਗੀ ਕਹਿ ਦੇ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਰਸਤੇ 'ਚ ਹਟ ਜਾਵਾਂਗੀ ਕਿਰਲੀ ਹੈ ਤੂੰ ਉਹੀ ਆਖਾਂਗਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਹਟੋ ਐਵੇਂ ਕਿਵੇਂ ਹੈ ਇੰਨੀ ਤੜਕੇ ਤੜਕੇ ਮੈਂ ਜਾਗ ਕੇ ਆਈ ਹਾਂ ਪਿੱਛੇ ਹਟਣ ਲਈ ਥੋੜ੍ਹੀ ਆਈ ਹਾਂ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇ ਕਿ ਤੇਰੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਕੀ ਹੈ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਮੈਂ ਮਾਹੀ ਬੰਸਲ ਹੈ ਇੰਨੀ ਆਸਾਨੀ ਨਾਲ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਪਿੱਛਾ ਨਹੀਂ ਛੁੜਾ ਸਕਦਾ ਹਾਂ ਇੱਕ ਸ਼ਰਤ ਤੇ ਪਿੱਛੇ ਹਟ ਸਕਦੀ ਹਾਂ ਮੈਂ ਨਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਸ਼ਰਤਾਂ ਲਾਣੀਆਂ ਹੈ ਜੌਗਿੰਗ ਕਰਨ ਆਇਆ ਚੱਲ ਠੀਕ ਹੈ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇ ਤੂੰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਿਉਂ ਆ ਮੈਂ ਆਪੇ ਚਲੀ ਜਾਵਾਂਗੀ ਪ੍ਰੋਮਿਸ ਪੱਕੇ ਵਾਲਾ ਪ੍ਰੋਮਿਸ ਦੱਸ ਦੇ ਕਿਉਂ ਇੰਨਾ ਖਿਜਿਆ ਪਿਆ ਵੀਰ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਇੱਕ ਤਾਂ ਝੂਠ ਤੂੰ ਬੋਲ ਹੀ ਦਿੱਤਾ ਝੂਠ ਨਾ ਤੇਰੇ ਲਈ ਹੋਊਗਾ ਪਰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜੀ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਖੁਦ ਹੀ ਬਣਾਈ ਹੋਈ ਹੈ ਅਸਲੀਅਤ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਆ ਚੱਲ ਠੀਕ ਹੈ ਮੰਨ ਲਿਆ ਕਿ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਉਹ ਤਾਂ ਫਿਰ ਬਖੇੜਾ ਹੀ ਖਤਮ ਹੋਇਆ ਨਾ ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਤਾਂ ਤੂੰ ਫੌਜ 'ਚ ਵੀ ਜਾਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਫਿਰ ਕੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਵੀਰ ਫਿਰ ਕਿਉਂ ਇੰਨਾ ਉਦਾਸ ਹੈ ਤੂੰ ਕਿੱਡੀ ਗੱਲ ਹੈ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਛੁਟਕਾਰਾ ਪਾਉਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਆਇਓ ਇੱਕ ਤਰੀਕਾ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇ ਤੇਰੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਕੀ ਹੈ ਮੈਂ ਪਿੱਛੇ ਹਟ ਜਾਵਾਂਗੀ ਮੈਂ ਚਲੀ ਜਾਵਾਂਗੀ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਰਨਾ ਹੈ ਹੁਣ ਤੂੰ ਫੈਸਲਾ ਕਰ ਲੈ ਖੜੀ ਰਹਿ ਤੂੰ ਵੀਰ ਗੱਲ ਤਾਂ ਸੁਣ ਮੇਰੀ ਤੈਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ ਜਦ ਕਹਿਤਾ ਕੋਈ ਤਕਲੀਫ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਨਾ ਜਦੋਂ ਵੇਖੋ ਵਕਤ ਪਏ ਰੱਖਦੀ ਆ ਜਾ ਤੂੰ ਇਧਰੋਂ ਵੀਰ ਨੂੰ ਪੇਨ ਕਿਉਂ ਹੋਈ ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਹੱਥ ਲਾਇਆ ਤੂੰ ਕੁਛ ਤੇ ਗੜਬੜੇ ਹੁਣ ਤਾਂ ਗਰਾਰੀ ਅੜ ਗਈ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲਗਾਉਣਾ ਪੈਣਾ ਉਹ ਪ੍ਰੀਤੋ ਪੁੱਤਰ ਪਾਤਾ ਸਾਰਾ ਸਮਾਨ ਕੁਛ ਭੁੱਲਤਾ ਨਹੀਂ ਗਈ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਮਾਸਟਰ ਜੀ ਪਾਤਾ ਠੀਕ ਹੈ ਪੁੱਤਰ ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਲੇਟ ਹੋ ਗਿਆ ਢਾਬੇ ਤੋਂ ਸਿਲੰਡਰ ਵਾਲਾ ਸਿਲੰਡਰ ਬਾਹਰ ਛੱਡ ਗਿਆ ਹੈ ਕੀ ਕੀ ਕਿਹਾ ਮਾਸੀ ਉਹ ਸਿਲੰਡਰ ਵਾਲਾ ਬਾਹਰ ਸਿਲੰਡਰ ਛੱਡ ਗਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕੀ ਮਾਸੀ ਸਿੰਦਰ ਸਿੰਦਰ ਲਾਈ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕੁਝ ਸਮਝ ਆਣ ਦੀ ਨੀਸ਼ ਦੇਣੇ ਮੈਂ ਪੁੱਛਣ ਡਈ ਆ ਕਿ ਸਿਲੰਡਰ ਵਾਲਾ ਬਾਹਰ ਸਿਲੰਡਰ ਛੱਡ ਗਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਐ ਕੋ ਨਾ ਕਿ ਸਿਲੰਡਰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਸਿੰਦਰ ਸਿੰਦਰ ਕਹਿਣ ਡਈ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਕੇ ਆਉਣੀ ਆ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਚੰਗੇ ਵੇਲੇ ਆਇਆ ਇੰਜ ਕਰ ਆ ਸਿਲੰਡਰ ਬਾਹਰ ਪਿਆ ਚੱਕ ਕੇ ਨਾ ਰਸੋਈ ਚ ਰੱਖ ਦੇ ਵੀਰ ਗੱਲ ਤਾਂ ਸੁਣ ਮੇਰੀ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਆਪੇ ਕਰ ਲਓ
जो मैं नहीं है तो भी तो आप कर दे ना। हाय हाय नहीं की हो गया मुंडे नो है अब वीर तो कदे पहले हमें बोलिया नहीं हैगा है वीर जी ने ऐदा तक कदे गल नहीं की थी नहीं हाय हाय पला हो जे अब मैं तो सिलेंडर ही चक्कर नो क्या है मैं केड़ा गोवर्धन पहाड़ चक्कर नो कहता जेड़ा इतना बड़ा बोल के अंदर लंघ गया इक्के दा स्यापा करो ते उत्तों इहदियां गल्लां सुनो मम्मी जी तुसीं फिकर ना करो मैं ते प्रीतो चक के रख देने इहनूं वीर जी थके होने आ हुणे तां जॉगिंग तो आए ने चल आ जा प्रीतो खबर देनी ज्यादा जरूरी है माफ कर दो भाई गलती हो गई चल दस की खबर लेके आया खबर तो है मेरे को पर वो ना बुरी खबर है भाजी दरअसल वो ना वीर नू फौज वाला ने बुलाया है वो किसी भी वक्त और फिजिकल टेस्ट देने जाऊगा ते नाले वो नाले की वो भाजी वो ना वीर काफी कसरत करन दिया है ते नाले वो तो ना फौज किसी पैरा कमांड मैक में भर्ती करने की गल चलन दी वही तैयारी च लग गया वीर उस वीर की जगह इतने आ इतने जिथे इस टाइम से मैं खलोता मैं इतने लिया के छूंगा बिल्कुल इसे थां से और दस और की खबर लेके आया तो भाजी वो ना मैं वो की हो की वो करी जाना सीधी तरह दस तो भाजी मैं ना वीर नू वेख्या है माही दे ला लो दो तीन बार तो वेख्या ही है उस वीर की वजह तो मेरा दो बार माही दे नाल व्याह हुंदा हुंदा रह गया सारे पिंड के सामने बेइज्जती हुई है मेरी हुण उहदी भी मैं सारे पिंड के सामने बेइज्जती ना करती ते मैं भी सरपंच दा मुंडा नहीं ते ये सब ना मैं उहदे फौज च भर्ती होण तो पहला करूंगा सगों मैं ते उहनूं फौज दे विच भर्ती होण ही देना मैनू बस जेल दे विचों बाहर आ लैण दे उदों तक तू मैनू उहदे पल पल की खबर दिंदा रहे वो कित्थे जांदा है किन्नू मिलदा है हर खबर चाहीदी है मैनू चंगा भाजी फिर मैं जावां अच्छा गल सुन नाले इस गल की खबर भी दिंदा रही कि ये माही बंसल नू कदों मिलदा ते माही कित्थे जांदी उत्ते भी नज़र रख वीर तू तो पुत्रा देख तेरा मैं हाल की करता वीर गल तो सुन मेरी निम्मनु कॉल कर दी हाँ वो वीर नहीं नजर आन दिया वो कितने है पुत्र डैडी जी वीर जी अपने कमरे च ने जा पुत्र उन्हें बुला के लिया वो की कल्ला शुदाइयां और बैठा रहंदा है ਉਹਨੂੰ ਕੱਲਿਆਂ ਬਹਿਣ ਦੀ ਆਦਤ ਪੈ ਜੂਗੀ ਜਾਂ ਬੁਲਾ ਕੇ ਲਿਆ ਉਹਨੂੰ ਉਹ ਸੜਦਾ ਕੁਛ ਖਾ ਲੂਗਾ ਉਹ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਕਰੂਗਾ ਮਨ ਵੀ ਹੋਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਨਹੀਂ ਨਿੰਮੋ ਬਹਿ ਜਾ ਇੱਥੇ
तू ना बह के आराम नाल रोटी खा। नी प्रीतो जा, तू बुला के लेके आ वीर नू। तेरे हाथों च मेहंदी लगी है, है? अच्छा तो फोन चक नहीं होंगे, कदों की आवाजा मारन दिया तेन? कि फोन है अज इन चुक के तू अंदर जान रही है? मम्मी जी मेरी सहेली का फोन है। ना सहेली साडे सामने नहीं बैठ के गल्ला होंदिया तेरे तो? चल आ जा बह जा इत्थे। निम्मो हुण तू एक काम करना है। हुणे हर वेले ना निम्मो तू वीर ते नजर रखनी है। ओनू नोटिस करदी रही ते मैनू दसदी रही। जे ओदियां हरकतां च ना कुछ भी तैनू अजीब जिहा दिसे ना तां वी मैनू भैणे दसदी रही। नाले खास करके ना तू ओनू उदो नोटिस करी जदों बहुत पीड़ च होवे। मतलब ओनू किसे भी अंग ते ओनू कोई दर्द महसूस हुंदा होवे ना तां निम्मो तू प्लीज़ खास ध्यान रखना इस चीज़ दा। नाले आ कि तू पागला वांग हूं हूं लाई जानी है। मैं कदों दी तैनूं सारा कुछ दसन दी आ। ले फेर हूं। अच्छा ठीक है समझ गई, तेरे नेड़े हैगा कोई बैठे दे आ उत्थे। अच्छा ठीक है, प्लीज ध्यान रखी जिहड़ियां चीजां मैं तैनूं कहियां। चंगा ठीक है बाय। हाय नी भला हो जाए तेरा, हैं नी आ कि तू हूं करी जान रही है, हैं कौन बोलदा आ? ना मुंह च हुण दही जमा रखी है, है? नहीं इत्थे तो कोई भी नहीं हैगा ते तू एवें हूं हूं करी जान रही है। नहीं नहीं मम्मी जी इत्थे ही हैगी, शायद फोन कट गया। आ कोई तेरी सहेली हुई है ना, तू किते कोई सहेला सुहला तो नहीं पाल रखा हैगा? नहीं नहीं मम्मी सहेली हैगी मेरी, वो ना फॉर्म भरन वाले दसन दई ही। विश्वास करो मेरा, तू शक ना करो। लालीए मैं तो भुगत ली तेरे नाल, वो कुड़ी नू क्यों डराई जान रही है? जदों कह रही है मेरी कॉलेज की सहेली है तो तू मंदी क्यों नहीं? कुड़ियां ना गुड्डियां वांग हुंदियां ने, संभाल के रखना पैंदा है। जे संभाल के ना रखो ना तो डोर कोई होर वढ़ के लै जांदा है। अब वेख्या नहीं तुही आ जोगी ते आशा दी माही दा की हाल है? इन्नी खुल दित्ती उन्होंने अपनी कुड़ी नूं, हुण हत्थों ही निकल गई है वो। मैनू जा
ओहो वीर जी मेरी गल तो सुनो, एक कुलचा खा लो तो तुम ना फिर होर मंगोगे, वेखते वेखते ना तुम पांच छे कुलचे तो ए डक जाने। हाँ ये तो जबान मिट्टी करने इन्ना जोर लाने, थोड़ा टाइम काट के अपने कान भी साफ कर लिया कर। कहता ना मैं एक बार मैनू भुख नहीं हैगी, नहीं रोटी खानी। अरे वीर की कह रहे हो तुम, अमृतसर के लोगों जे ये कहा जाए ना कि तुम भुख नहीं हैगी, एदा मतलब ना वो झूठ बोलन डे आ। ये मैं कह रही हाँ कि एक कुलचा बस एक कुलचा। तुम समझ गया? कहता ना मैं रोटी नहीं खानी मतलब नहीं खानी। चलो वेखो यहाँ गाला खाती रही, दिमाग खाती रही है, जा इधरों। भुख नहीं है आपे खा लेगा, जवाक नहीं है कि भुखा तो नहीं मर जाऊंगा ना। तू की देखी जानी की बुत वांग खड़ी हुई है, मैं क्या जा इधरों। हाय हाय भला हो जे, आ वीर इन्नी उच्ची उच्ची चीका क्यों मारन डिया है? मैं वेख के आनी हूं। दिल घबरा मासी जी मैं चुप हो जा कोई ना पुत। जो भी वीर ने उस माही नूं मिलदा या, ओदे मिलन तो बाद बेचारे वीर दा आही हाल हुंदा या। पता नहीं की हो गया हाडे वीर नूं, ओ तां कदे इन्नी उच्ची उच्ची बोलदा नहीं हैगा। चुप हो जा प्रीतो, चुप हो जा। माही ठीक कहन डई ही, कुछ तां परेशानी है वीर जी नूं जिहड़ी ओह दसण नहीं डई किसे नूं वी। ठीक है हुण तां मैनूं नज़र रखनी पैणी है वीर जी ते। प्लीज माही तू मेरे तो ना दूर रह। जे रब भी मैनूं आके कवे ना कि तू वीर तो दूर रह, मैं तां ओहदे नाल भी वकालत कर जा। सानूं रब ने बनाया, उन्हें साडी जिंदगी बारे लिखा है कि माही ने ही वीर की मदद करनी है। वीर तेरा इहो सुपना है ना कि तू फौज च भर्ती होना, तो मेरा आ सुपना है कि तेरा सुपना पूरा हो जाए। तू मैनूं दस दे कि तेरी परेशानी की है। वीर गल तो सुन मेरी। वीर जी मेहर तू इत्थे? हां जी तुसी बहुत उदास लग रहे सी ना तां मैं आ गई, पर तुसी रो क्यों रहे हो वीर जी? मैनूं डर लगता है पुत कि अपनी माँ का सपना पूरा कर भी पावांगा या नहीं। वीर जी तुसी अपनी माँ नूं क्यों नहीं पूछ लेंदे कि वे तुसी उन्हां दा सपना पूरा करोगे? कि मेरी माँ मेरे नाल नहीं हैगी। सी रो ना वीर जी, माँ चिंतपुर्णी ते भरोसा रखो, तुहानूं उन्हां दे विच अपनी माँ मिल जूगी। मेरी भी मम्मी नहीं है ना, पर माँ चिंतपुर्णी मेरी हर मुसीबत च मेरा साथ देंदी है। तेरी मम्मी कित्थे चली गई? वो पता नहीं कित्थे चली गई है। कोई नहीं, तू भी माता चिंतपुर्णी ते भरोसा रखना, देखी
तेरी मम्मी तेनू छेती मिल जूगी। वीर जी तुसी भी अपना भरोसा मां चिंतपुर्णी ते रखो, उस तो बाद तुसी भी अपनी मां दा सपना पूरा कर पाओगे। मां सब ते दुख हारी लैंदी है, सारिया दी मनोकामना पूरी कर देंदी है, उन्हां नूं सच्चे दिलों पुकारो तां ओह सब दे सुनदी है। हुण मेरे नाल हाथ जोड़ो ते सच्चे दिलों मां नूं याद करो, ओही कोई राह विखाउणगे। हे मां, मेरा फौज विच जान दा सपना पूरा हो जाए। हे मां, मेरे वीर जी जो भी मंग रहे ने उन्हां दी हर इच्छा पूरी कर दो।